फ्रेंड्स, न्यू क्रिएटिविटी न्यू आइडिया के साथ मैं सिपू आप सभी को स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल आपका सिपू क्रिएशन में। हर बार की तरह नया इन्वेंशन नया क्रिएटिविटी से आपके पास वीडियो लाता रहूंगा। आप लोग इस तरह पर से प्यार देते रहिए मेरे को, मेरे चैनल में इस तरह से जुड़ते रहिए। तो आज भी वही वीडियो मैं आपके पास लेते आऊँ जिस वीडियो के चलते आप लोग इतना सारा प्यार, इतना सारा व्यू, इतना सारा सब्सक्राइब मेरे को देते रहे हैं। तो आज वही हेडफोन के ऊपर में है। जिस यहाँ दोस्तों हेडफोन के ऊपर में आप बहुत सारा प्यार देते रहते हैं। तो आप किसी भी ब्रांड का, किसी की कंपनी का, किसी भी कॉस्टली चीज आप ले लें, उसी में वही प्रॉब्लम आएगा। आपको वही करना होगा, आपको वही स्टेप फॉलो करना होगा। आप किसी बोट कंपनी का ले लें, ये देख लीजिए, ये है बोट कंपनी का, या बोट का ले लीजिए या तो JBL का ले लीजिए, आपका वही प्रॉब्लम आएगा जो आपको मैं वीडियो में बताता रहता हूँ, बार बार बताता रहता हूँ कि यही प्रॉब्लम, यही चीज यही जगह पे आता है। और सबसे मेन प्रॉब्लम आता है इस वाली माइक के पोर्ट में आता है। मूवमेंट जहाँ पे रहेगा, जहाँ का जॉइंट रहेगा, वहाँ पे आपका प्रॉब्लम रहेगा। उसके बाद सेकंड में आपका प्रॉब्लम आता है ये वाली पिन में आता है। हमेशा यहाँ पे आता है प्रॉब्लम। बोट कंपनी हो कि जहाँ का नामी कंपनी हो, आपका हेडफोन में प्रॉब्लम आता ही है। तो आज की वीडियो में आपको यही सॉल्व करके दिखाऊंगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को लंबा ना करते हैं, शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, हम ये हेडफोन का पोस्टमार्टम करने के लिए रेडी हो चुके हैं प्रॉपर तरीके से। अगर आपका यहीं पे भी कहीं पे भी आपको दिक्कत आता है, आप यहाँ को मोबाइल जैक में लगाते हैं, आपको वन साइड ऑडियो सुनाई देता है, दूसरी साइड ऑडियो सुनाई नहीं देता है, या तो माइक का प्रॉब्लम आ जाता है, तो आपको यहाँ से मूवमेंट कराने से अगर वो चीज़ आपको ओके हो रहा है तो जान लीजिए यहाँ का ही प्रॉब्लम है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसको यहाँ से कट करके निकाल देना है और आपको देखना है कि पिन से आपका जो कवर होती है वो कितनी बड़ी होती है। अगर आपका पिन का कवर, ये जो रबर का कवर होती है, कि अगर आपका ज्यादा बड़ा है या तो आपके हिसाब से सही है कि यहाँ से कट करने के बाद आपका कुछ वायर बचेगा सोल्डिंग के लिए, तो आप वहां से कट कर सकते हैं। या तो आपके पास रबर का स्पेस नहीं होता है तो आपको वो पूरे का पूरा निकाल के इसको नया काम करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसको कट करते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो कस्टमर है जो बोला कि मैंने कुछ छेड़खानी नहीं की है, देख पा रहे हैं कि क्या कंडीशन है, इन्होंने ही छेड़खानी की है, तो इसके वजह से ये इसमें प्रॉब्लम आ चुका है। तो इसलिए बोलता हूँ कि आप अपना हेडफोन का ख्याल रखिए। यहाँ पे देखिए दांत का एक निशान है यहाँ पे, तो और यहाँ पे कटिंग का मार्क है। तो इस तरह से आप अपना हेडफोन का ख्याल रखिए, नहीं तो बार बार इस तरह से प्रॉब्लम आपका होता रहेगा। तो मैंने बहुत सारे हेडफोन को रिपेयर किए हैं और सब में कुछ ना कुछ वायर में अपना अपना कंपनी अपना अपना सेल भी के लिए किए हुए हैं। तो आप इसमें देख पा रहे हैं कि आपको 3 वायर नजर आता होगा, पर ये 3 वायर नहीं है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये 3 वायर नहीं है। आप देख पा रहे हैं ये एक तो ऑडियो के लिए है, ऑडियो राइट ऑडियो लेफ्ट के लिए अलग है, और इसमें आपको मिसिंग दिख रहा होगा, एक ग्राउंड दिख रहा होगा और एक माइक का वायर मिसिंग होगा। लेकिन नहीं है ऐसे दोस्तों, इस वायर के अंदर में माइक का वायर इनबिल्ड है। आपको इसे खोलेंगे तो इसके अंदर में आपको माइक का वायर दिखेगा जो की रेड कलर की है, ये है। तो आप अपने हिसाब से देख सकें कि अपना हेडफोन में कौन सा वायर है, कितनी वायर है। आपको 4 वायर और किस किस में 5 वायर मिलेंगे। अगर आप में किसी में ये 3 वायर मिल रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि एक वायर इसके अंदर में लुचा हुआ है। तो ये तो हो गया पिन की, ये हमने 4 वायर निकाल दिए, और इस तरह से आपको इसकी भी 4 वायर निकालनी है यहाँ का। और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसमें जो ऑडियो का प्रॉब्लम आ रहा था, तो इसके लिए आ रहा था। तो ये वायर में आप देख पा रहे हैं कि एक साइड का ऑडियो साइड ये आपकी खराब हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, तो अपना हेडफोन का ख्याल रखें, बार बार बोल रहा हूँ, ख्याल रखिए। अभी लॉकडाउन का चलते आप कहीं पे भी इसको रिपेयर नहीं कर सकते, आप घर पे ही इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, सोल्डरिंग का काम खत्म होते ही आपको चेक करना है कि आपकी जो पिन के साथ जो जुड़ी हुई है ये आपकी सही है कि नहीं।
तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि ये प्रॉपर तरह से सोल्डिंग का काम हो चुका है, पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। आप देख पा रहे हैं जिसकी जो कलर की वायर है उसमें सोल्डिंग का काम कंप्लीट हो चुका है। अब आते हैं उसकी टेस्टिंग करके देखते हैं इसकी साउंड दोनों तरफ से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। उसके बाद उसकी माइक का टेस्ट भी करेंगे। तो यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है, तो मैं एक बार इसमें एक साउंड प्ले करके दिखाता हूँ आपको। तो आपने सुना दोनों तरफ से साउंड आना स्टार्ट हो चुका है। उसके बाद इसका माइक का टेस्ट करने वाले हैं। हेलो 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 हेलो। तो प्रॉपर काम कर रहा है अभी इसमें सॉल्यूशन लगाना बाकी है। तो सॉल्यूशन के लिए आपको मैं रेकमेंड करूंगा 2 सॉल्यूशन का आप इस्तेमाल कीजिए। सबसे पहले आप हार्ड ग्लू का इस्तेमाल करें, या तो हार्ड ग्लूगन आपके पास है तो उसको भी यूज कीजिए, या तो आपका सॉल्यूशन यूज कीजिए जो कि रबर सॉल्यूशन है। उसके साथ आपको यूज करना है एमसिल। जी हाँ दोस्त, एमसिल बाहर कोटिंग के लिए आपको यूज करना है। उसके अंदर में जैसे ये दोनों का वायर प्रॉपर जॉइंट रहे उसके लिए आपको किसी भी सॉल्यूशन आप यूज कर सकते हैं, या तो रबर सॉल्यूशन यूज कर सकते हैं, हेक्सोन का हो गया, या तो बोन टाइट भी यूज कर सकते हैं, या तो ऐसे बहुत सारे यूज करके उसके ऊपर में एमसिल को लगाना है। तो दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने रबर सोल्यूशन लगा दिया हूँ, और इसके अंदर की वायर को आप देख पा रहे हैं कितनी गैप है चारों के चारों वायर में। तो इस तरह से आपको करके इसको पहले सुखाना है। ये सूख जाने के बाद आपको इसके अंदर में एमसिल लगाना है ऊपर में। ये बात की बात है। अभी इसको सूखने दे देता हूँ, और सूखने के बाद इसके ऊपर में एमसिल लगा के आपको एक बार दिखाऊंगा। उसके बाद लास्ट में फाइनल इसको टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। तो ये कुछ ट्रिक होती है, तो आपको ये फॉलो कीजिए। तो फ्रेंड्स जैसे कि देख पा रहे हैं कि ये मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। अभी ये फिलहाल अच्छा है, तो आप देख पा रहे हैं कितनी अच्छे से मैं इसको लगा दिया हूँ। तो आप भी इस तरह से अपने घर पे बना सकते हैं। अपने पुराने हेडफोन को खराब होते हुए आप उसको रिपेयर कर सकते हैं। तो ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल में नया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल में सेट कर लीजिए। इस तरह से नया क्रिएटिविटी से नया आइडिया का नोटिफिकेशन पाने के लिए। और जैसे मैंने बताया हर किसी की ब्रांड में आपको यहीं पे ही प्रॉब्लम आएगा, तो ये आप जान लीजिए और किस तरह से इसको बना रहे हैं। तो आपने तो देख लिया होगा, इस स्टेप को फॉलो कीजिए। तो मिलता हूँ दोस्तों अगले से वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।